चार रोचक तथ्य। नंबर 1, मगरमच्छ जब भोजन करता है तो आंसू बहाता है। नंबर 2, दोस्तों लगभग सभी प्राणियों के शरीर में एक दिल होता है, लेकिन कटरफिश एक ऐसी मछली है जिसके शरीर में 3 दिल होते हैं। नंबर 3, एक रिसर्च के अनुसार अगर इंसान जितनी ज्यादा ठंडी जगह सोता है तो उसे उतनी ही ज्यादा डरावने सपने आने की संभावना होती है। नंबर 4, वेटिकन सिटी दुनिया का सबसे छोटा देश है। इसका क्षेत्रफल 0.2 वर्ग मील है और इसकी आबादी लगभग 770 है। इसमें से इस देश का कोई भी परमानेंट नागरिक नहीं है। जानकारी अच्छी लगी हो तो एक लाइक